नमस्ते दोस्तों, स्पॉटजिनी वीडियो में आपका स्वागत है। स्पॉटजिनी एक स्मार्ट स्टिकर है जो आपकी गाड़ी को व्हाट्सएप से जोड़ता है। आइए देखते हैं इसे इस्तेमाल कैसे करें। सबसे पहले अपने स्पॉटजिनी टैग पर दिए हुए क्यूआर कोड को अपने फोन के कैमरा या गूगल लेंस या किसी भी क्यूआर स्कैनर ऐप से स्कैन करें। स्कैन करते ही एक लिंक आपके मोबाइल ब्राउजर में खुलता है। फिर यह आपको व्हाट्सएप पर ले जाता है, जहां आप स्पॉटजिनी टैग असिस्ट चैट विंडो देखेंगे। पंजीकरण के लिए पहले से ही एक लिखित संदेश मौजूद है। टाइपिंग की कोई जरूरत नहीं। बस सेंड पर टैप करें और कुछ ही सेकंड में आपको एक मैसेज मिलेगा जिसमें आपकी गाड़ी का नंबर मांगा जाएगा। दिए गए फॉर्मेट में अपना गाड़ी नंबर टाइप करें और भेज दें। कुछ ही पलों में पंजीकरण पूरा हो जाता है। देखा कितना आसान और तेज है स्पॉटजिनी। अब जब आप पंजीकृत हो गए हैं तो बस हाय या हैशटैग टाइप करें ताकि स्पॉटजिनी मुख्य मेनू खोल सके। मेनू बटन पर टैप करें ताकि उपलब्ध विशेषताओं का पता लगाया जा सके। पहले माई स्पॉटजिनी टैग्स है। यहाँ आपकी व्हाट्सएप नंबर से जुड़े सभी वाहन टैग देख सकते हैं। आप यहाँ से आसानी से टैग से जुड़े वाहन नंबर को अपडेट भी कर सकते हैं। अगला है अलर्ट सेटिंग्स। यहाँ से आप तय कर सकते हैं कि जब कोई व्यक्ति आपके वाहन का स्पॉटजिनी टैग स्कैन करता है और एक अलर्ट संदेश भेजता है, तब आपको स्पॉटजिनी के नोटिफिकेशन दिखें या नहीं। आप बस वाहन से जुड़े टैग को चुनें और नोटिफिकेशन इनेबल या डिसेबल पर टैप करें और तुरंत ही नोटिफिकेशन नियंत्रित हो जाएंगे। अगला है सपोर्ट। सपोर्ट ऑप्शन के अंदर आप अपना फीडबैक भेज सकते हैं, कोई समस्या रिपोर्ट कर सकते हैं या सवाल भी पूछ सकते हैं। बस मेनू से इसे चुनें। इसके बाद आप एक सरल फॉर्म देखेंगे जहां आपको टाइटल डिस्क्रिप्शन भरनी है और चाहें तो स्क्रीनशॉट या कोई इमेज भी भेज सकते हैं। इसे सबमिट करें और स्पॉटजिनी टीम आपसे शीघ्र ही संपर्क करेगी। स्पॉटजिनी की सबसे महत्वपूर्ण विशेषताओं में से एक है इमरजेंसी ऑप्शन। एक बार चुने जाने के बाद आपको एक सरल फॉर्म दिया जाएगा जो आपको एक विश्वसनीय परिवार सदस्य या करीबी मित्र का नाम और मोबाइल नंबर सुरक्षित रूप से जोड़ने की अनुमति देगा। आपातकालीन स्थिति में जब कोई व्यक्ति आपके वाहन को रिपोर्ट करते समय इमरजेंसी ऑप्शन का चयन करता है, तो आप और आपका सूचीबद्ध आपातकालीन संपर्क तुरंत ही सूचित कर दिए जाएंगे, यह सुनिश्चित करने के लिए कि मदद सबसे जरूरी समय पर पहुंचे। बस इस तरह काफी आसानी से आप स्पॉटजिनी इस्तेमाल कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए spotgenie.in पर जाएं और इसे अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें। सुरक्षित ड्राइव करें। धन्यवाद।